सबसे पहले ये लड़की इन दो ब्रश को आपस में फिट कर देती है। अब आप लोग देख सकते हो, ये छोटी छोटी चीजों को साफ करने में बहुत काम आ सकता है। इसके बाद ये लड़की इस बुक के ऊपर कुछ मशरूम के बीज छिड़क देती है और साथ ही इसके ऊपर पानी भी डाल देती है और इसके चारों तरफ लकड़ियां लगाकर इसके ऊपर एक पॉलिथीन भी लगा देती है। और कुछ दिन बाद आप लोग देख सकते हो, इस बुक के अंदर मशरूम के पेड़ निकल आए। लेकिन लास्ट वाला तो आपका दिमाग हिलाकर रख देगा। पर वो देखने से पहले आप लोग पानी और शराब में से किसको पीना पसंद करो? पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। याद रहे, ये काम सिर्फ वही करेगा जो पानी को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। आखिर में ये इस पेड़ के छिलके उतार कर इसके अंदर लकड़ियां लगाकर इसके ऊपर पॉलिथीन लगा देती है। अब आप लोग देख सकते हो पेड़ कितना खतरनाक हो चुका है।